स्वागत है आपको मेरे चैनल पे। मैं आज मशीन के बारे में बताने वाली हूँ। जो मशीन से ख़राब सिलाई हो तो उसे छुटकारा कैसे पाएँ। चलिए तो मैं शुरू करती हूँ। मुझे बॉबिन को लेना है, ऊपर वाला भाग को मुझे खोल देना है। जैसा कि मैं बता रही हूँ, पेचकस की सहायता से मुझे इसे खोल के हटा लेना है, जो कि एक पुराना सा मेरे पास है जिससे मैं सिलाई करती हूँ। मैं उसी से मैं आपको दिखा रही हूँ। बस मुझे इसको हटा देना है, जो ऊपर वाले भागे होती है। मैं इसे हटा चुकी हूँ पहले से। मैं इसमें धागे डाल के आपको दिखाऊंगी। बहुत ही अच्छा सिलाई होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हमेशा सिलाई करते समय बॉबिन का ये पार्ट ख़राब हो जाने से हम लोग की मशीन में सिलाई ख़राब होने लगती है और हम लोग परेशान हो जाते हैं। बस मुझे इस होल में धागे को निकाल लेना है, जैसा कि मैंने निकाल लिया। अंदर से धागे डाल दिया। इस होल में धागे निकाल के मैं फिर ऊपर वाली भाग में मैं नीचे से धागे निकाल लूँगी, जैसा कि मैं दिखा रही हूँ। मुझे ऊपर करते हुए धागे को निकाल लेनी है। इस धागे को मैं इसे फंसाते हुए पीछे कर लूँगी और मैं मशीन में सेट कर दूँगी। मैं इस मशीन में सेट कर दिया और मैं सिलाई करके दिखाती हूँ। कोई भी दिक्कत नहीं होती है और बहुत अच्छा सिलाई होती है। ऐसा करने से आपको बॉबिन की प्रॉब्लम कभी नहीं रहेगी और सिलाई में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बिल्कुल नए बॉबिन की तरह सिलाई होती है, कोई सुविधा नहीं होती, जो कि मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ। आपकी मशीन में सिलाई में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस तरह से सिलाई करके देख सकते हो। सिलाई की प्रॉब्लम आपको सदा के लिए नष्ट हो जाएगी। ये देखिए कितना अच्छा सिलाई रेडी है। ये देखिए पीछे भी मैं दिखा रही हूँ, बहुत अच्छा सिलाई हुआ है, कोई भी असुविधा दिक्कत नहीं हुई है। ऐसा करने से हम लोग को बॉबिन जो बार बार ख़राब होती है, इससे भी छुटकारा मिल जाता है। बार बार खरीदने की झमेला नहीं रहती और बहुत ही सिलाई अच्छा होती है, कोई भी दिक्कत नहीं होती आपको।